नमस्कार, स्ट्रीट बस में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रतिमा शाह। आइए बढ़ते हैं आज की खबरों की ओर। औरंगाबाद में उत्पाद विभाग की टीम ने एक पिकअप वैन में लाद कर ले जाए जा रहा कप सिरप की एक बड़ी खेप को न सिर्फ जब्त किया बल्कि 2 धंधेबाज को भी धर दबोचा है। उत्पाद निरीक्षक कमलेश कुमार ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर एक टीम गठित कर नगर थाना के लक्ष्मी नगर के पास वाहनों की जब संघन जांच की जाने लगी तो एक पिकअप वैन से कुल 2715 बोतल कप सिरप बरामद हुआ, जिसका इस्तेमाल नशे के तौर पर किया जाता है। सिरप की यह खेप मोहनिया से NH2 के रास्ते पश्चिम बंगाल के वर्धमान ले जाया जा रहा था। मौके पर पहुंचे ड्रग इंस्पेक्टर ने बताया कि इस सिरप में बड़ी मात्रा में ओडोन होता है, जो कि काफी नशा देता है। हालांकि पिकअप चालक ने खुद को निर्दोष बताया है और कहा है कि उसे पता नहीं कि उसके वाहन पर क्या लदा है। कंपोजिशन की दवाएं पाई गई है। कोडीन युक्त जो है कि नशे के रूप में उपयोग करते हैं और अत्यधिक मात्रा है जिसकी जो मानव हित के लिए हानिकारक होता है। सर मेरे को तो मालूम नहीं सर, और मेरे को कॉला लेके आके आया, कल अनलोड करके बोले उधर गाड़ी छोड़ दो। मैं उधर गाड़ी छोड़ दिया। बोले थोड़ा तुम्हारा रेस्ट तुम रेस्ट ले लो। मैं रेस्ट लेता था उस टाइम, दोनों भी रेस्ट लेता था। में कोडीन युक्त अवैध सिरप काफ़ी मात्रा में भरा पड़ा था और तत्पश्चात ड्रग इंस्पेक्टर महोदय को भी सूचित किया गया। वो घटनास्थल पर पहुंचे। उन्होंने बताया कि इसका जो सिरप है ये, हालांकि इसमें कोडीन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है और इसका यूज नशे के तौर पर भी किया जा सकता है। बोतल की पूरी गिनती की गई तो बोतल की संख्या लगभग 2715 बोतल है, जिसमें कोडीन की मात्रा 543 ग्राम है। कहाँ से ले जा रहा था ये? पूछताछ में इन्होंने बताया, जो चालक और सहचालक थे उन्होंने बताया कि मोहनिया से इन्होंने लिया और इनको वर्धमान लेकर गए। गिरफ्तारी कितना है सर? 2 व्यक्ति गिरफ्तार। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए स्ट्रीट बस के YouTube चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।